वेलकम बैक टू माई चैनल कुक एंड सर्व विद बर्नाली। आज मैं लेके आई हूँ एक मैजिकल वेट लॉस टी। इसमें सिर्फ आपके वेट लूज ही नहीं होगा, इसके साथ साथ बहुत सारे डिजीज में फायदा भी होगा। चलिए देख लेते हैं इनके इंग्रेडिएंट्स। मैंने लिया है 1 टेबलस्पून रॉ टर्मरिक मतलब कच्ची हल्दी, 1 टेबलस्पून मैंने ग्रेटेड जिंजर लिया है, अदरक और मैंने लिया है एक दालचीनी की स्टिक्स। देखते हैं, मोटा सा एक दालचीनी की स्टिक्स। मैंने मुलेठी की भी स्टिक लिया है एक छोटी सी, और 1 पिंच मैंने लिया है हल्दी, जो हल्दी पाउडर हम लोग किचन में यूज करते हैं। उसके साथ लिया है 1 ग्लास ऑफ वाटर। चलिए बनाते हैं इसको। मैं गैस ऑन कर लेती हूँ। उसके बाद जो 1 ग्लास मैंने पानी लिया था वो डाल देती हूँ पूरा। पानी गर्म होने देते हैं। उसके पहले हम 2 चीज पहले डाल देंगे, वो है मुलेठी की स्टिक क्योंकि मोटे होते हैं, और उसके साथ दालचीनी की स्टिक। ये जब बॉयल हो जाएंगे उसके बाद बाकी के जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हम डालेंगे। इसको लीड लगा देते हैं। इसका कलर चेंज होने वाला है। मैं एक बार लीड खोल के दिखा देती हूँ आपको, तब तक बता देती हूँ। लीड को आधा ऐसे ढक के रखते हैं, तब तक बता देते हैं कौन से डिजीज में ये हेल्प करेंगे। ओके, तो ये सबसे पहले जो करेंगे वो आपके वेट रिड्यूस में काम आएगा। उसके बाद आर्थराइटिस, 2 टाइप ऑफ डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, जिनको ओबेसिटी है उन पे काम करेगा। इसके अलावा जो पीसीओडी पीसीओएस के पेशेंट हैं, जिनको बहुत सारे पीरियड्स में क्रैम्प आते हैं, क्लॉट्स आते हैं पीरियड के वही टाइम, जो 1 या 2 दिन के टाइम, आपको ये 2 टाइम अगर आप पिएंगे बहुत सारे आपको रिलीज होगा, आपके क्लॉट टूटेंगे और आप ये पेन फ्री जर्नी रहेगा और डर नहीं लगेगा जो पीरियड्स आ रहे हैं। ओके, और इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टीज हैं। ये ब्लड को बहुत अच्छे से प्यूरिफाई करते हैं, पूरे बॉडी में ऑक्सीजन के फ्लो बढ़ाते हैं। तब तक हम देख लेते हैं, हमारे पानी अभी बॉयल हो ही चुका है ऑलमोस्ट। अब हम डाल देते हैं बाकी के इंग्रेडिएंट्स। ओके जी, देखिए हमने लिया है 1 पिंच ऑफ हल्दी। देखिए ये हो गया है। इसे आप दिन में 2 बार ले सकते हैं, मॉर्निंग टाइम और बिफोर स्लीप। बहुत अच्छा रिजल्ट देगा आपको। मॉर्निंग में अगर एम्प्टी स्टमक आप इसे ले पाते हैं तो बहुत बढ़िया है, और इसको बिफोर स्लीप लेंगे तो बहुत बढ़िया है। इसके बीच में आप कोई भी टाइम आप इसे ले सकते हैं, कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं है, बट ये दोनों टाइम आपके लिए बेस्ट है। दिन में 2 बार ही लीजिए, ज़्यादा नहीं लेंगे। और जिनको हाई बीपी का प्रॉब्लम है वो दिन में सिर्फ 1 टाइम लेंगे और 100 ml लीजिएगा। ओके जी, अब बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट्स किया है, उसके लिए दिल से ग्रैटिट्यूड एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड, हैप्पी एंड हेल्दी।